तो दोस्तों ये इस वीडियो का सेकंड पार्ट है और आज इस सेकंड पार्ट में हम इस सुपर स्क्वायर वन रूबिक्स क्यूब को प्रॉपर सॉल्व करेंगे। तो जो पार्ट वन था उसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे हम इस क्यूब को एक प्रॉपर क्यूबिंग शेप में ला सकते हैं। तो अब हमारा क्यूब प्रॉपर क्यूबिंग शेप में है, अब हम इस क्यूब को सॉल्व करते हैं। तो इस क्यूब को सॉल्व करने से पहले मैं दो बातें आपको बता देना चाहता हूँ। एक ये कि जब हम इन दो मिडल लेयर पे एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे, यानी कि जब हम ये दो मिडल लेयर सॉल्व करेंगे तब हम डबल डबल लेयर रोटेट करेंगे। मतलब कि इस तरह ऊपर वाली लेयर इस तरह रोटेट होगी डबल और नीचे वाली भी डबल। और जब हम इस पहली और आखिरी लेयर पे एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे तब ये इस तरह सिंगल सिंगल रोटेट करेंगी। तो अब इस क्यूब को सॉल्व करते हैं। तो हमारा पहला स्टेप जो है वो ये है कि हमने ये जो मिडिल वाली दो लेयर है इनको सॉल्व करना है। यानी हमारा पहला स्टेप ये होगा कि हमने यहाँ पे पेयर बनाने हैं। जैसे ये एक पेयर हमारे पास बना हुआ है, ये दूसरा भी बना हुआ है, यहाँ पे भी हमने पेयर बनाना है और यहाँ पे भी इसी तरह इस सेकंड वाली लेयर पे भी। तो कोई भी एक लेयर हम सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि हम इस लेयर से भी शुरू कर सकते हैं सेकंड, और अगर हम इस क्यूब को इस तरह रखें तो इस लेयर से भी, तो कोई भी एक लेयर सेलेक्ट कर लेंगे। ये सेकंड और थर्ड वाली, ये पहली और आखिरी को नहीं, सेकंड और थर्ड। तो अब अगर हम यहाँ से क्यूब शुरू करें तो हमारे सामने जो इस एच पीस में हमारे पास जो कलर है वो है वाइट और इसका साथ हमारा दूसरा कलर है ग्रीन। इसका मतलब है हमें एक और वाइट कलर का पीस यहाँ पे चाहिए, लेकिन ऐसा वाइट कलर जिसमें ग्रीन के अलावा कोई कलर हो। तो इस वाली लेयर में हमें पीस ढूंढना पड़ेगा वाइट कलर का। अब ये देखें, ये हमारे पास वाइट है और ये ग्रीन है और यहाँ पे ऑलरेडी वाइट एंड ग्रीन लगा हुआ है। हमें ये पीस नहीं चाहिए, हमें कोई और वाइट पीस चाहिए जिसके साथ वाइट के साथ कोई और कलर हो। तो अब हमारे पास कोई भी ऐसा पीस नहीं है टॉप लेयर में, तो इस पीस को हम छोड़ देते हैं और इस पीस से हम शुरू कर लेते हैं। तो ये ब्लू एंड वाइट है और ये देखें यहाँ पे भी ब्लू और वाइट ही लगा हुआ है, तो ये पीस हमारा गलत लगा हुआ है। अब यहाँ पे हमें कोई भी ऐसा वाइट पीस लगाना है जिसके साथ दूसरा कलर ब्लू ना हो। जैसे ये देखिए हमारा वाइट और ग्रीन है, तो ये हमारा आइडियल पीस है। इस पीस को हमने यहाँ पे लगा देना है। तो अब हमने ऐसा पीस ढूंढना है जिसमें वाइट कलर इस तरफ है, ठीक है। अगर सामने वाइट हुआ तो वो पीस हमारा नहीं लगेगा, क्योंकि जब ये पीस रोटेट होके ऐसे नीचे आएगा तो वाइट इधर हो जाएगा और ग्रीन इधर हो जाएगा। तो मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि जब हम सेकंड और थर्ड लेयर सॉल्व करेंगे तब हम डबल लेयर रोटेट करके एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे। तो अब ये वाइट ब्लू है, अब ये वाइट ग्रीन हमने यहाँ पे लगाना है, तो हमारा एक पेयर प्रॉपर बन जाएगा। ये पेयर बना तो है लेकिन ये गलत है। तो अब हम मिडिल वाली लेयर पे वर्क कर रहे हैं, तो पहले हम क्यूब को अलाइन करेंगे। तो हमने इस पोजीशन में क्यूब को पहले अलाइन करना है। तो ये देखें मैंने डबल लेयर को रोटेट करके क्यूब यहाँ पे अलाइन किया है। अब इक्वेटर अपनी पोजीशन पे मैच करके एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे। स्लैश 3,0 स्लैश -3,0 स्लैश। एल्गोरिदम पूरा हो गया। अब देखें वाइट ब्लू अपनी जगह पे था, अब दूसरा हमारे पास वाइट ग्रीन सही पीस लग गया। अब इसको इधर ले आएंगे और अब हमें दूसरा ग्रीन यहाँ पे चाहिए, लेकिन अगर ये वाइट ग्रीन ही यहाँ पे होगा तो हमारा ये पीस गलत होगा। लेकिन यहाँ पे हमारा पीस पहले से सही लग गया है, ग्रीन है और इसके साथ सेकंड कलर येलो है, तो हमें यही आइडियल पीस चाहिए था। तो इसको भी इधर आगे निकाल देंगे। अब लास्ट हमें यहाँ पे चाहिए येलो और ब्लू, क्योंकि जब ब्लू पीस यहाँ पे कलर आएगा तो मैच हो जाएगा और येलो यहाँ पे आएगा तो मैच हो जाएगा। तो हम इस सेकंड लेयर में से पीस ढूंढेंगे ब्लू और येलो। अब ये देखें ये हमारा ब्लू और येलो है, लेकिन ये पीस हम यहाँ पे नहीं लगा सकते, क्योंकि जब ये पीस ऐसे रोटेट होके आएगा तो ब्लू कलर ने इधर आ जाना है, येलो ने इधर चला जाना है। तो हम एक और इसी तरह का ब्लू और येलो कलर ढूंढेंगे। तो ये हमारा सही वाला पीस है, क्योंकि जब हम इस पीस को नीचे लाएंगे तो येलो इधर मैच हो जाएगा, मतलब हमारा पेयर हेडलाइट बोल सकते हैं, हेडलाइट्स बन जाएंगी और ब्लू इधर। तो हमारी ये सेकंड लेयर कंप्लीट हो जाएगी। अगेन हम इन दो लेयर को पहले ऐसे मैच करके क्यूब अलाइन करेंगे, फिर एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे। स्लैश 3,0 स्लैश -3,0 स्लैश। तो ये स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम देख सकते हैं कि हमारी ये सेकंड लेयर के पेयर बन गए हैं, ब्लू का पेयर, वाइट का पेयर, ग्रीन और येलो। तो इसी तरह अब हमने इस वाली सेकंड लेयर पे भी अपने पेयर बनाने हैं, लेकिन इस दफ़ा हम एल्गोरिदम चेंज करेंगे। तो इस जगह पे पेयर बनाने के लिए हमारे पास दो तरह की सिचुएशन आती हैं। ये हमारी पहली सिचुएशन है, इसमें देखें हमारे पास एक पेयर ऑलरेडी बना हुआ है, और जो हमारे पास दूसरी सिचुएशन आती है उसमें हमारे पास कोई भी पेयर मौजूद नहीं होता। लेकिन अगर हमारे पास पेयर बना हुआ भी आए, जैसे ये हमारा पेयर बना हुआ है, तो पहली दफ़ा इस पेयर को हमने बैक साइड पे रखना है इधर। तो ये स्टेप हमने लाजमी करना है, क्योंकि हमें दो दफ़ा एल्गोरिदम अप्लाई करना है। अगर हम सिर्फ एक बार एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे तो हमारे ऊपर तो पेयर बन जाएंगे, हमारी ये लेयर ख़राब हो जाएगी। तो ये हमारी पहली सिचुएशन है, इसमें हमारे पास ऑलरेडी एक पेयर बना हुआ है। अब इस पेयर को हम बैक साइड पे रख देंगे
और यहाँ से हम एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे। तो ये हम मिडिल वाली लेयर पे काम कर रहे हैं, इस वजह से हम डबल लेयर रोटेट करके एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे। तो इस दफ़ा हमारा एल्गोरिदम 1,0 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश। तो ये कोई नए एल्गोरिदम नहीं है, ये सारे सिंपल स्क्वायर वन रूबिक्स क्यूब के एल्गोरिदम है। तो अब आप देख सकते हैं कि एक दफ़ा हमने एल्गोरिदम अप्लाई किया तो हमारा ये वाला पीस भी डिस्टर्ब हो गया, लेकिन अब हमारे पास दोबारा फिर पेयर बन गया। तो पिछली दफ़ा हमने पेयर इधर बैक साइड पे रखा था, अब दूसरी दफ़ा हमने पेयर इधर रखना है लेफ्ट साइड पे। तो अब इस दफ़ा ये पेयर हम लेफ्ट साइड पे रखेंगे तो हमारी दोनों लेयर के पेयर बन जाएंगे। तो पेयर हमने लेफ्ट साइड पे रख दिया और एल्गोरिदम है 1,0 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश। तो हमारी ये लेयर भी अपनी जगह पे आ गई और हमारी ये सेकंड लेयर भी कंप्लीट हो गई। तो इसी लेयर को दोबारा मैं स्क्रैम्बल करता हूँ सेकंड लेयर को, आपको एक और एग्जांपल भी शो करता हूँ। तो ये हमारे पास एक और एग्जांपल है, इसमें हमने इस लेयर के पेयर बना लिए। अब ये जो हमारी सेकंड लेयर है इसमें हमारे पास कोई भी पेयर नहीं है। जो पहले वाला केस था उसमें हमारे पास एक पेयर पहले से बना हुआ था। तो जब कोई भी पेयर ना हो तो हम क्यूब किसी भी एंगल से पकड़ सकते हैं, यानी कि कोई भी कलर अपने सामने रख सकते हैं सेकंड लेयर का, और फिर एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे 1,0 स्लैश 0,3 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश 0, -3 स्लैश। तो एक बार एल्गोरिदम अप्लाई किया तो ये पीस हमारा डिस्टर्ब हो गया, लेकिन हमारे पास एक पेयर निकल आया। अब इस पेयर को सिंपल हमने लेफ्ट साइड पे रख के सेम एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे, दोनों लेयर सॉल्व हो जाएंगी। 1,0 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश। तो दूसरी बार एल्गोरिदम अप्लाई किया तो हमारी ये दो मिडल लेयर है ये वाली, इसमें हमारे तमाम पेयर बन गए। तो इस ये जो दरमियान में पीस सही लग गया इसको हमने इग्नोर करना है, सिर्फ हमने अपने ये पेयर चेक करने हैं। तो ये देखें ये हमारे दोनों लेयर के पेयर बन गए। तो अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि हमने ये जो दोनों मिडल लेयर है इनके ये जो छोटे वाले पीस हैं ये चेक करने हैं। जैसे ये छोटा पीस है ब्लू, येलो, ग्रीन, ग्रीन। अब इस लेयर में हमारे पास मिस्टेक ये वाली है कि हमारे पास ग्रीन छोटा पीस 2 दफ़ा है, जबकि ये 2 दफ़ा नहीं एक बार होना चाहिए। तो अब इसी के साथ हम ये जो दूसरी वाली लेयर है इसमें अगर हम चेक करें तो हमारे 2 वाइट पीस हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमारा एक वाइट पीस ऊपर की लेयर में जाएगा और ग्रीन पीस नीचे आएगा, क्योंकि हमें 4 मुख्तलिफ कलर के पीस चाहिए। तो हम कोई भी 2 पीस आपस में रिप्लेस कर सकते हैं। तो अगर हम इन 2 पीस को रिप्लेस करें, क्योंकि यहाँ पे 2 वाइट है यहाँ पे 2 ग्रीन है, एक वाइट ऊपर जाना है एक ग्रीन नीचे आएगा, तो इन 2 को हम रिप्लेस कर लेते हैं, क्योंकि ये जब ऊपर जाएगा तो हमारा ये पोर्शन सॉल्व हो जाएगा। तो सेम स्क्वायर वन रूबिक्स क्यूब की तरह जैसे हम ये वाले पीस रिप्लेस करते हैं, तो ये सेम वही तरीका है। तो अब हम इन 2 पीस को रिप्लेस करेंगे, वाइट और ग्रीन को। तो जो 2 पीस रिप्लेस करने होते हैं वो हमें स्क्वायर वन के हिसाब से पता है कि हमने इस साइड पे रखने हैं। और हम ये सेकंड लेयर पे वर्क कर रहे हैं, ये मिडल वाली दोनों पे, तो हम डबल लेयर के साथ एल्गोरिदम अप्लाई कर रहे हैं। अब ये 2 पीस रिप्लेस करने वाला एल्गोरिदम भी सेम सिंपल स्क्वायर वन वाला है। तो सिंपल स्क्वायर वन में हमारा एल्गोरिदम था 1,0 स्लैश 0, -3 स्लैश 0, -3 स्लैश -1 -1 स्लैश 1, 4 1 2 3 4 स्लैश 0, 3 स्लैश। तो ये डबल लेयर हम रोटेट कर रहे हैं। तो देख सकते हैं हमारा वाइट और ग्रीन रिप्लेस हो गया। अब हम इस लेयर में देखें हमारे पास ग्रीन, वाइट, येलो, ब्लू, 4 अलग अलग कलर के पीस आ गए। इसी तरह यहाँ पे हमारा ब्लू, ग्रीन, वाइट और येलो, यानी दोनों लेयर में हमारे पास पीस अलग अलग कलर के आ गए। अब जस्ट हमने इन पीस को एक दूसरे से रिप्लेस करना है। तो ये भी सिंपल स्क्वायर वन रूबिक्स क्यूब वाली ट्रिक है।
तो ये पीस हमारा पहले से सॉल्व है। अब अगर हम इन दो पीस को चेक कर लें, ये सेकंड लेयर, तो ये येलो इधर चला जाएगा, ब्लू इधर आ जाएगा, लेकिन ब्लू इससे दूर हो जाएगा, तो इसको रहने दें। और अगर हम यहाँ से पीस चेक करें, ब्लू यहाँ पे चला जाएगा, ये सॉल्व हो जाएगा, ग्रीन इधर आ जाएगा, नेक्स्ट टाइम ग्रीन एंड येलो रिप्लेस हो जाएंगे। तो ये वाला ऑप्शन बेस्ट है। इसी तरह अब ये वाली लेयर हो गई। अब इस वाली लेयर को हमने चेक करना है। तो इसमें अगर वाइट इधर चला जाए, येलो इधर आ जाए, तो नेक्स्ट टाइम येलो ग्रीन के साथ रिप्लेस हो जाएगा। और अगर हम यहाँ से पीस चेक करें, तो यहाँ से हम नहीं रिप्लेस कर सकते। अगर इसको चेक कर लिया जाए तो ग्रीन इधर आ जाना है, ब्लू इधर, नेक्स्ट टाइम ब्लू भी चेंज हो जाएगा। तो ये ऑप्शन भी बेस्ट है। यानी कि ऊपर वाली लेयर से हम देख सकते हैं कि ब्लू इधर आएगा, ये सॉल्व हो जाएगा, ग्रीन इधर आ जाएगा, और नेक्स्ट टाइम ग्रीन और येलो रिप्लेस हो जाएंगे। इसी तरह इस जगह पे भी ग्रीन इधर आके सॉल्व हो जाएगा, ब्लू इधर चला जाएगा, नेक्स्ट टाइम ब्लू रिप्लेस हो जाएगा। तो जो दो कलर हमने रिप्लेस करने हैं, एक को बैक साइड पे, एक को राइट साइड पे। तो ये भी सिंपल स्क्वायर वन रूबिक्स क्यूब वाली टेक्निक है। अब यहाँ पे हमारा जो एल्गोरिथम अप्लाई होगा वो भी सिंपल स्क्वायर वन वाला है, लेकिन डबल लेयर को लेके -2,0 स्लैश 3,0 स्लैश -1 -1 स्लैश -2,1 स्लैश। तो अब हमारा ये दो कलर भी एक दूसरे से रिप्लेस हो जाएंगे। यहाँ हमारा ग्रीन भी सॉल्व हो गया, और इसी तरह इस सेकंड लेयर में हमारे ये दो कलर सॉल्व हो गए। तो अब सेकंड लेयर में देखें, हम येलो और ग्रीन एक दूसरे से रिप्लेस करेंगे तो हमारी सेकंड लेयर कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन साथ साथ हमें थर्ड लेयर पे भी ध्यान देना होगा। तो थर्ड लेयर में अगर हम इन दो को रिप्लेस करते हैं तो ब्लू तो सॉल्व हो जाएगा, लेकिन वाइट इससे दूर हो जाएगा। लिहाजा हम इसको सामने रख लेते हैं, वाइट इधर भेज देंगे, येलो इधर आ जाएगा, और नेक्स्ट टाइम येलो और ब्लू रिप्लेस हो जाएंगे। तो ये दो पीस एक दूसरे से रिप्लेस होंगे, और ऊपर ये दो पीस रिप्लेस होंगे। तो दोबारा क्यूब को इसी तरह पकड़ेंगे और सेम एल्गोरिदम डबल लेयर के साथ -2,0 सॉरी -2,0 स्लैश 3,0 स्लैश -1 -1 स्लैश -2,1 स्लैश। तो अब हमारी ये लेयर सॉल्व हो गई, और हमारे ये दो पीस रह गए। अगर हम इन दो पीस को रिप्लेस करेंगे तो हमारी इस लेयर से पीस रोटेट हो जाएंगे। तो ये हमारी पैरिटी है, इसको हम फिलहाल छोड़ देते हैं, ये एंड पे सॉल्व करेंगे। अब फिलहाल हमने ये ध्यान में रखना है कि हमारी ये मिडल वाली दोनों लेयर सॉल्व हो गई हैं। ये पैरिटी की अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें ये तमाम पैरिटी सॉल्व करने का तरीका बताऊंगा। अब हमने वर्क करना है फर्स्ट और फोर्थ लेयर पे, यानी कि ये बाहर वाली दो लेयर पे। अब हमारा एल्गोरिदम भी सिंगल लेयर के साथ चलेगा। तो अब हमने सबसे पहले एक साइड पे ऑरेंज पोर्शन बनाना है, एक साइड पे रेड। तो कोई भी एक कलर हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ये हमारा रेड का पीस है, इसको अगर हम इधर लें तो ये हमारा पेयर बन गया। अब इसको इधर साइड पे निकाल देंगे और इस ऑरेंज को वापस ऊपर ले आएंगे। तो अब हमारा ये पोर्शन सारा ऑरेंज हो गया, ये पोर्शन सारा रेड हो गया। अब हमने ये जो पीस है, ये एजेस, अब यहाँ पे ऑरेंज ऑरेंज ऑरेंज, यहाँ पे रेड है, इसको हम इस ऑरेंज के साथ रिप्लेस करेंगे। तो सेम सिंपल स्क्वायर वन रूबिक्स क्यूब वाली टेक्निक है कि एक पीस हम इधर रखेंगे, दूसरा इधर, दोनों राइट साइड पे, और एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे तो रेड अपनी जगह पे चला जाएगा, ऑरेंज अपनी जगह पे। तो एल्गोरिदम है। अब हम इन दो लेयर पे काम कर रहे हैं, ठीक है, इसलिए हम सिंगल लेयर रोटेट करेंगे। ये चीज़ हमने लाजमी ध्यान में रखनी है। 1,0 स्लैश 0,-3 स्लैश 0,-3 स्लैश -1 स्लैश 1,4 स्लैश 0,3 स्लैश। तो हमारे चारों एजेस सेम कलर के इधर लग गए, रेड सारे एजेस इधर लग गए। तो ये स्टेप भी कंप्लीट हो गया। अब इस लेयर में भी हमने सबसे पहले पेयर बनाने हैं। जैसे ये देख सकते हैं हमारा कोई पेयर भी यहाँ पे नहीं है, ये ग्रीन और येलो लगा हुआ है, यहाँ पे ग्रीन और वाइट लगा हुआ है। अब हमें नेक्स्ट कोई भी वाइट कलर का पीस चाहिए जिसके साथ ग्रीन ना हो। तो ये हमारा ग्रीन और वाइट है, लिहाजा ये पीस हमारे काम का नहीं है, और इसके अलावा हमारे पास कोई वाइट कलर का पीस मौजूद नहीं है। तो इस पीस को हम छोड़ देंगे, और यहाँ से अगर हम चेक करें तो ये येलो और ब्लू है।
तो ऊपर वाली लेयर में कोई और येलो पीस देखते हैं जिसके साथ ब्लू ना हो। तो ये भी येलो और ब्लू है, इसको भी छोड़ देंगे। अब इस पीस के साथ अगर हम चेक करें तो ये वाइट और ब्लू है, और ये भी वाइट और ब्लू है। तो ये सारे हमारे पास सेम कलर के पीस हैं, लिहाजा हम कोई भी पीस पहले ऊपर ले आएंगे। इस पीस को ऊपर ले आते हैं। तो प्रीवियस एल्गोरिदम सिंगल लेयर के साथ स्लैश, मतलब पहले क्यूब हमने अलाइन किया, क्यूब को अलाइन करके स्लैश 3,0 स्लैश -3,0 स्लैश 3,0 स्लैश। तो अब हमने पीस एक बार रिप्लेस कर लिया। अब हम कोई आइडियल पीस ढूंढेंगे। तो ये वाइट और ब्लू है, यहाँ पे हमें कोई वाइट नहीं मिल रहा, लिहाजा येलो और ब्लू को चेक कर लेंगे। ओके, तो ये हमारा येलो और ब्लू है और ये हमारा वाइट और ब्लू है। इस पीस को हम यहाँ पे ला सकते हैं क्योंकि ब्लू इधर आ जाएगा, वाइट ने इधर हो जाना है। तो क्यूब अलाइन करेंगे, उसके बाद एल्गोरिदम स्लैश 3,0 स्लैश -3,0 स्लैश। तो ये हमारा एक पेयर बन गया। अब इसको साइड पे करेंगे। अब कोई भी ऐसा वाइट ढूंढेंगे जिसके साथ ब्लू ना हो। तो ये हमारा आइडियल कलर है, वाइट है, इसके साथ ग्रीन है। वाइट इधर लग जाना है, ग्रीन इस साइड पे आ जाएगा। तो अगेन हम क्यूब को पहले अलाइन करेंगे इस जगह पे, फिर करेंगे स्लैश 3,0 स्लैश -3,0 स्लैश। तो ये पेयर भी हमारा बन गया। अब लास्ट हमें यहाँ पे चाहिए ग्रीन और येलो। ग्रीन इधर लग जाएगा, येलो इधर हो जाएगा, तो हमारी इस लेयर के पेयर भी बन जाएंगे। तो ये हमारा ग्रीन और येलो है, लेकिन हमें ग्रीन इस साइड पे चाहिए। तो हम इस पीस को सिलेक्ट करेंगे और दोबारा एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे। स्लैश स्लैश क्या लें या क्यूब अलाइन कर लें 3,0 स्लैश -3,0 स्लैश। तो अब हमारे डाउन लेयर पे पेयर बन गए और हमारी इस टॉप लेयर पे भी पेयर बन गए। लेकिन कभी कभी हमारे पास टॉप लेयर पे पेयर नहीं बनते, तो पहले मैं ये पेयर ख़राब कर देता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। तो कभी कभार हमारे पास इस तरह की सिचुएशन भी आती है कि हमने नीचे वाली लेयर पे पेयर बना लिए और हमारी टॉप लेयर में हमारे पास सिर्फ एक जगह पेयर बना हुआ है। तो जब हमें एक पेयर मिल जाए तो पहली दफ़ा हम इस पेयर को इस साइड पे नहीं रखेंगे, क्योंकि लाजमी हमने एल्गोरिदम 2 दफ़ा अप्लाई करना है। तो पहली दफ़ा हम इस पेयर को इधर इधर बैक साइड पे रखेंगे। ओके, तो अब हम कोई भी एक पेयर जब हमें मिल जाता है तो इस पहली दफ़ा हम इस पेयर को इधर लेफ़्ट साइड पे नहीं रखेंगे। पहली दफ़ा हमने लाजमी बैक साइड पे रखना है, क्योंकि हमने 2 दफ़ा एल्गोरिदम अप्लाई करना है। अगर हम एक दफ़ा अप्लाई करेंगे तो हमारी नीचे वाली लेयर डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो पहली दफ़ा पेयर को बैक साइड पे रख के एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे 1,0 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश। तो एक दफ़ा एल्गोरिदम अप्लाई किया तो देखें हमारी ये लेयर डिस्टर्ब होगी, लेकिन हमारा एक पेयर अभी भी मौजूद है। तो अब इस पेयर को हम रखेंगे लेफ़्ट साइड पे और इस दफ़ा एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे तो हमारी ये सारी लेयर अपनी जगह पे आ जाएंगी। 1,0 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश 0, -3 स्लैश 0,3 स्लैश। तो अब हमारा ये फोर्थ लेयर में भी हमारे पास ये पेयर बन गए। तो अब हमने इन पीस को एक दूसरे के साथ रिप्लेस करना है, यानी टॉप लेयर से भी, डाउन लेयर से भी। मिडिल लेयर को हम ध्यान में नहीं लाएंगे, इनको इग्नोर करेंगे। तो अब अगर हम इन 2 पीस को देखें तो वाइट ने इधर चले जाना है, येलो ने इधर आ जाना है। नेक्स्ट टाइम येलो इधर हो सकता है। तो यहाँ से हमें ये बेस्ट ऑप्शन मिल गया। अब नीचे वाली लेयर में हम ढूंढेंगे पहले। अगर ग्रीन इधर आ जाए, ब्लू इधर चला जाए, तो नेक्स्ट टाइम ब्लू भी रिप्लेस हो जाएगा। तो दोनों जो आइडियल कलर हैं, यानी कि यहाँ से हम वाइट इधर भेज देंगे, येलो इधर आ जाएगा, इधर से ब्लू इधर चला जाएगा और ग्रीन इधर आ जाएगा। तो इनको हमने इस जगह पे रखना है, मतलब एक को राइट साइड पे, एक को बैक साइड पे। और हमारा एल्गोरिदम है -2,0 सिंगल लेयर के साथ स्लैश 3,0 स्लैश -1 स्लैश -2,1 स्लैश। एक दफ़ा एल्गोरिदम अप्लाई कर लिया तो देखें ये हमारा ये वाला पीस अपनी जगह पे आ गया और इसी तरह हमारा यहाँ से ग्रीन भी अपनी पोजीशन पे आ गया। तो ये 2 कलर सॉल्व हो गए, इनको साइड पे कर देंगे। अब कोई और कलर हम चेक कर लेंगे। तो अब टॉप लेयर में हम देख सकते हैं ग्रीन हमारा इधर आ जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, ब्लू इधर चला जाएगा और नेक्स्ट टाइम ब्लू और येलो रिप्लेस हो जाएंगे। अगर हम डाउन लेयर पे देखें तो ब्लू हमारा इधर चला जाएगा, लेकिन वाइट ने इधर आ जाना है, तो इससे दूर हो जाएगा। लिहाजा इसको साइड पे करेंगे और इन 2 को रिप्लेस करेंगे, यानी कि
वाइट को इधर भेज देंगे और येलो इधर आ जाएगा। नेक्स्ट टाइम येलो और ब्लू भी आपस में रिप्लेस हो जाएंगे। तो डाउन लेयर से ये हमारा बेस्ट ऑप्शन है, टॉप लेयर से हमारा ये बेस्ट ऑप्शन है। दोनों को अपनी पोजीशन पे रखेंगे। मैं एक कलर को राइट साइड पे, एक को बैक साइड पे। एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे -2,0 स्लैश 3,0 स्लैश -1 स्लैश -2,1 स्लैश। तो अब हमारा ये दो कलर सॉल्व हो गए और डाउन लेयर में हमारे ये दो कलर सॉल्व हो गए। अब इस लेयर में हमारा ब्लू और येलो तो रिप्लेस हो जाएगा, लेकिन पहले हमें यहाँ से भी कोई ना कोई कलर निकालना पड़ेगा। तो अब हमने ये दो आमने सामने वाले सॉल्व कर दिए, ये दो हमारे रह गए, लिहाजा हमें पहले कलर ख़राब करने पड़ेंगे। तो इन दो को हम रिप्लेस कर लेते हैं, ये दो इसी तरह ही रहेंगे। -2,0 स्लैश 3,0 स्लैश -1 स्लैश -2,1 स्लैश। हमारी डाउन लेयर सॉल्व हो गई। और अब हमारी टॉप लेयर पे हम अगर देखें ब्लू और ग्रीन को रिप्लेस कर लें, ब्लू इधर आ जाएगा, ब्लू सॉल्व हो जाएगा, ग्रीन इधर आ जाएगा। नेक्स्ट टाइम वाइट और ग्रीन रिप्लेस हो जाएंगे। तो अब इन दो पीस को हम इधर रख लेंगे और नीचे वाली लेयर से कोई भी एक्सट्रैक्ट कर लेंगे क्योंकि वो पहले से सॉल्व है। -2,0 स्लैश 3,0 स्लैश -1 स्लैश -2,1 स्लैश। तो अब हमारे ये दो पीस डिस्टर्ब हो गए, लेकिन हम सॉल्व कर लेंगे। इसी तरह टॉप लेयर में हमारे ग्रीन और वाइट भी एक दूसरे से रिप्लेस हो जाएंगे। तो टॉप लेयर में ये हमारा आइडियल कलर है, डाउन लेयर में ये सिंपल। हम दोबारा क्यूब को इसी तरह पकड़ेंगे और एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे -2,0 स्लैश 3,0 स्लैश -1 स्लैश -2,1 स्लैश। और अब हमारा क्यूब अगर हम अपनी जगह पे मैच करें तो तकरीबन क्यूब हमारा सॉल्व है। तो ये जो दो कलर हैं, इन दो कलर को आपस में रिप्लेस करना, इसको हम पैरिटी बोलेंगे। इसी तरह हमारा ये हाफ इक्वेटर जो है, ये भी हमारा हाफ ऑरेंज लगा हुआ है, हाफ रेड लगा हुआ है। तो इसके लिए 2-3 किस्म की पैरिटी लास्ट में हमारे पास आती हैं। तो इसके लिए हमारे पास मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि सुपर स्क्वायर 1 में जितनी भी पैरिटी हमारे पास आती हैं, तमाम का सलूशन एक अलग वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो नेक्स्ट पार्ट में ये तमाम पैरिटी सॉल्व करने का तरीका मैं आपको बताऊंगा।